रिंकू ऑटो इलेक्ट्रिशियन, ये मदनगिर में है। और यहाँ पे किसी भी तरह का आप इलेक्ट्रिक का काम करवा सकते हो, बाइक में, स्कूटी में। ये देखिए आप, इलेक्ट्रिशियन का सारा काम आता है। इलेक्ट्रिशियन का सारा काम करते हैं। गाड़ी कोई सी भी हो, स्कूटी, बाइक, बुलेट, जो कहीं नहीं होता वो यहाँ होता है। वायरिंग का कोई भी काम करवाओ सब हो जाता है। वायरिंग नहीं लगाने की जरूरत नहीं है, इसमें ये आपका मदनगिर में है, ये दक्षिणपुरी मदनगिर, रिंकू ऑटो इलेक्ट्रिशियन। किसी भी तरह का आपको इलेक्ट्रिशियन का काम करवाना है, यहाँ पे आप आ सकते हो। ये देखिए प्रैक्टिकली सब हो रहा है।